मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए प्रचार प्रसार का दौर थम चुका है, लेकिन इससे पहले कल शाम को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इंदौर के बाद गणपति से राजवाड़ा तक रोड शो किया। इसमें विधानसभा वन के प्रत्याशी कैलाश विजयवर्गीय भी शामिल हुए। इसके बाद कैलाश विजयवर्गीय अपने विधानसभा क्षेत्र में दोबारा पहुंचे और स्थानीय कार्यक्रमों में शिरकत की। इस दौरान फिल्म अभिनेता मुकेश तिवारी भी कैलाश विजयवर्गीय के समर्थन में सभा को संबोधित करते नजर आए। इस दौरान लोगों ने मुकेश तिवारी से उनके चर्चित फिल्म चाइना टाउन के उस डायलॉग को बोलने का निवेदन किया जो बहुत फेमस था। लोगों की डिमांड पर मुकेश तिवारी ने अपने चर्चित डायलॉग को मंच से बोला। उनके डायलॉग में एक लाइन ऐसी थी जिस पर कांग्रेस ने आपत्ति जताई है। दरअसल डायलॉग के बीच में जो लाइन है उसमें मुकेश तिवारी कहते हैं कि हमसे लड़ने की हिम्मत तो ले आओगे, लेकिन कमीनापन कहां से लाओगे। बस इसी लाइन को लेकर कांग्रेस प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने अपने एक्स अकाउंट पर इस वीडियो को शेयर किया और लिखा कि डायलॉग बोले जा रहे हैं भाजपा के मंच से, आप भी सुनिए। हमसे लड़ने की हिम्मत तो जुटा लोगे, लेकिन कमीनापन कहां से लाओगे। फौजियों का गोश्त कौवों को खिलाएंगे, इन घटिया डायलॉग पर कैलाश विजयवर्गीय ताली बजा रहे हैं। हद कर दी इन लोगों ने। अजब कर्म के चलो, गोली चली नहीं की करने लगे काय काय, मिलेगा सबको मिलेगा। पुलिसियों का गोश्त तो कई बार खिलाया है, आज फौजी का खिलाएंगे बेसल गोश्त। हमसे लड़ने की हिम्मत तो जुटा लोगे, पर कमीनापन कहां से लाओगे। नो दोस्ती के बना है जगीरा, मेरे मन को भाया, मैं कुत्ता काट के खाया। बात यही नहीं रुकती, जब कांग्रेस प्रवक्ता ने इस वीडियो को अपने अकाउंट पर शेयर किया तो कांग्रेस समर्थक लोग भी उनके समर्थन में आ गए और लिखा कि सही तो कह रहे हैं, बीजेपी से लड़ने की हिम्मत तो जुटा लोगे, पर उनके जैसे जनता को गड्ढे में ढकेलने का कमीनापन कहां से लाओगे। वहीं एक और ने लिखा कि डायलॉग के जरिए इन संघियों की सच्चाई बोल रहा है, इनके दिल की बात बोल रहा है, तभी तो ताली पीट रहे हैं। बहरहाल इस मामले को लेकर अब बीजेपी और कांग्रेस तो आमने सामने हो ही गए हैं। वहीं फिल्म अभिनेता द्वारा बीजेपी मंच से बोले गए इन डायलॉग को लेकर आपकी क्या राय है, हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ब्यूरो रिपोर्ट, सत्य खबर। सत्य सटीक बेबाक।